आज बनाएंगे ढाबे वाली चिकन मसाला कढ़ी। तो चलिए बनाते हैं। कढ़ाई में 3 चम्मच ऑयल, 2 बड़ी इलायची डाल देंगे, 1 दालचीनी का टुकड़ा डाल देना है आपको, 12 से 15 लौंग डाल देना है, 3 प्याज चॉप किए हुए डाल देने हैं, हल्का ट्रांसपेरेंट होने तक इन्हें भूनना है। फिर इसमें 1 चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट 2 मिनट तक भूनेंगे। फिर इसमें हम ऐड करेंगे 2 टमाटर का पेस्ट, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, 1.5 चम्मच डालेंगे हम धनिया पाउडर, 1.5 चम्मच डालेंगे गरम मसाला पाउडर, 3 से 4 रफली कट हरी मिर्च डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालना है। मसालों को 10 मिनट तक भूनना है। ऐसा कलर हो जाना चाहिए, देख लीजिए। फिर इसमें हम चिकन ऐड कर देंगे जो